नमस्कार बच्चों, जैसा कि हमने देखा वैदिक सभ्यता में जो समाज था वो 4 भागों में बट गया, क्षत्रिय, ब्राह्मण, शूद्र और वैश्य। और हमने देखा बच्चे कि शुरुआत में ये जब 4 मतलब वर्ण व्यवस्था स्टार्ट हुई थी तब हमने देखा था कि ये कर्म के आधार पे था, लेकिन धीरे धीरे आते आते ये जन्म मूलक हो गया, जन्म के आधार पे हो गया, जिससे जो शूद्र थे या नीचे तबके के लोग थे उनको इस धर्म में रहना मुश्किल होता जा रहा था, उनकी दशा दयनीय होती जा रही थी। इसलिए बच्चे उन्हें एक ऐसे धर्म की तलाश थी, या इस वजह से ही जो बुद्ध धर्म था, बौद्ध धर्म था या फिर जैन धर्म था उसको फलने फूलने का मौका मिला। अब देखते हैं बच्चे हम जैन धर्म के बारे में। जैन धर्म में क्या है बच्चे, हम देखते हैं जैन धर्म के संस्थापक बच्चे या प्रथम तीर्थकर मतलब गुरु, जो प्रथम तीर्थकर माने जाते हैं बच्चे वो ऋषभ देव माने जाते हैं। ऋषभ देव के बाद हम देखेंगे बच्चे जो 23वें तीर्थकर है वो पार्श्वनाथ है, और बच्चे जो 24वें तीर्थकर या अंतिम तीर्थकर बच्चे महावीर स्वामी हैं, क्योंकि इनके बाद ही ये जो धर्म है वो फलने फूलने लगा था, इनके बाद ही धर्म जो है बड़े अस्तित्व में आ गया था। अब देखते हैं बच्चे हम महावीर के बारे में जानते हैं, महावीर के बारे में पढ़ते हैं। बच्चे इनका जन्म 540 बीसी कुंडल ग्राम वैशाली में हुआ था, जो अभी क्या है बिहार में वैशाली में हुआ था। इनके बचपन का नाम वर्धमान था, और बच्चे इनके पिता का नाम सिद्धार्थ था, जो ज्ञातक कुल के सरदार थे, मतलब ये क्षत्रिय थे। अब देखते हैं बच्चे इनकी माता का नाम त्रिशूला था, जो लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी। उसके बाद इनकी पत्नी का नाम यशोधरा और पुत्री का नाम प्रियदर्शनी था, और बच्चे जो इनका दामाद था उसका नाम जामिल था। हम देखते हैं बच्चे आगे जब ये 30 वर्ष की अवस्था में इन्होंने सत्य की खोज में अपने बड़े भाई नंदवर्धन से इजाजत लेके आज्ञा लेके इन्होंने घर त्याग कर दिया। उसके बाद कठिन तपस्या के बाद हम देखते हैं बच्चे कि 12 साल की कठिन तपस्या के बाद जाम्बिक के समीप ऋषुपालिका नदी के तट पर इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। 12 साल इनको तपस्या करने के बाद इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। उसके बाद देखते हैं बच्चे ज्ञान प्राप्ति के बाद महावीर को जिन, आहर्त और निर्ग्रंथ बताया गया। मतलब जिन मतलब विजेता, आहर्त मतलब पूज्य, और निर्ग्रंथ मतलब होता है बंधनहीन कहलाए। उसके बाद देखते हैं बच्चे जो इन्होंने अपना प्रथम प्रवचन दिया, पहला उपदेश दिया, वो दिया बच्चे बाराकार नदी के तट पर, और वो भी अर्धमगधी में, जो कि लोगों की आम लोगों की भाषा थी, जो प्राकृतिक, जिसको हम प्राकृतिक भी कह सकते हैं, या अर्धमगधी। बच्चे उसके बाद जैन धर्म जो हो गया 2 भागों में बटा। कुछ दिनों बाद वो है जैन धर्म जो है 2 भागों में बट गया, श्वेतांबर और दिगंबर। आपने देखा होगा बच्चे जैन धर्म के लोग, कुछ लोग तो सफेद कपड़े में रहते हैं और कुछ जो है नग्न रहते हैं, मतलब बिना कपड़े के रहते हैं। और बच्चे जो जैन सभाएं हुई उसमें पहला तो 300 बीसी पाटलिपुत्र और सुतुलभद्र था, जिसमें ही ये दोनों इसी मीटिंग के बाद, इसी सभा के बाद ये धर्म जो है 2 भागों में बट गया था, श्वेतांबर और दिगंबर में। उसके बाद बच्चे 512 एडी में बल्लभी गुजरात में, जिसकी सभा के सभापति थे देवारधी, उसमें क्या हुआ, ग्रंथों का संकलन, मतलब जितने भी ग्रंथ बिखरे पड़े थे उनका क्या किया, संकलन किया गया, इकट्ठा किया गया, उनको जोड़ा गया। और जैन धर्म के त्रिरत्न मतलब मोक्ष की प्राप्ति, ठीक है, संसार के इन संसारिक बंधनों के से मोक्ष की प्राप्ति के लिए 3 बताई गई हैं। इसमें इसको त्रिरत्न भी बोलते हैं, सम्यक ज्ञान, सम्यक ध्यान और सम्यक आचरण। बच्चे हमने देखा कि जैन धर्म इसके बाद जब महावीर आए उसके बाद जो जैन धर्म है बहुत ज्यादा फला फूला। उसका कई सारे कारण हैं, जैसे चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म के फॉलोअर थे, चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म के फॉलोअर थे, और उस समय वो बहुत प्रतापी राजा हुए थे। इस वजह से भी जैन धर्म काफी फला फूला। उन्होंने कर्नाटक में, चंद्रगुप्त मौर्य ने कर्नाटक में जैन धर्म का प्रचार किया। फिर बच्चे हम देखते हैं कि जो पश्चिम उत्तरी भारत है वहां भी जैन धर्म का काफी प्रचार प्रसार रहा, क्योंकि वहां ब्राह्मण धर्म
कमजोर पड़ रहा था, इस वजह से लोग जैन धर्म को अपनाते जा रहे थे। हम देखते हैं बच्चे कि इसमें धीरे धीरे क्या हो गया कि इसमें धीरे धीरे बच्चे विस्तार होता गया, क्योंकि कई जो है महान राजाओं ने जैन धर्म को अपना लिया। उसके बाद बच्चे हम इसमें यह भी देखते हैं कि जैन धर्म का पतन भी जल्दी हो गया, क्योंकि इस धर्म में बच्चे बहुत सारी कठिनाइयां थी। कठिनाइयां का मतलब यह है, ये धर्म जो है कठिन भरा था। जैसे इस धर्म में युद्ध करना और खेती करना दोनों ही मतलब नहीं कर सकते थे, दोनों ही निर्बंधित था, हम नहीं कर सकते थे, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि युद्ध में और खेती में ही पशुओं के ऊपर अत्याचार होता है। तो इसी वजह से कई सारी इसमें बातें हैं, जैसे मान लिया खेती नहीं कर सकते, युद्ध नहीं कर सकते, किसी को सता नहीं सकते, या ऐसी बहुत सारी इसमें आचरण थे, जिसकी वजह से ये धर्म ज्यादा फला फूला नहीं। फिर भी अभी आप देखेंगे तो सफेद वस्त्रों में जो आपको बहुत सारे गुटों में देखेंगे वो जैन धर्म के फॉलोवर्स हैं। और बच्चे नग्न जो श्वेतांबर और दिगंबर दो भागों में बटे हैं, तो दोनों तरह के फॉलोवर्स आपको जो है भारत में देखने को मिल सकते हैं बच्चे। और इसमें क्या बातें हैं, इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं, जैसे सत्य अहिंसा का पालन करना। इसमें ऐसी बहुत सारे आचरण दिए गए थे, जिसकी वजह से जिसका पालन करना सबके बस की बात नहीं थी। इस वजह से ही ये बौद्ध धर्म की तरह इतना फल फूलित नहीं हो पाया। फिर भी ये काफी अच्छा धर्म था उस समय पे, लेकिन धीरे धीरे इसमें भी वही कमियां आ गई जो ब्राह्मण धर्म में थी। उसके बाद बच्चे ये इस धर्म का खत्म ही हो गया, मतलब पतन हो गया।